वाला पेटी पूरा डूब गया है। हाँ पूरा भैंस भट्टा में छोड़ दिया। भट्टा में छोड़ दिया ना। हाँ पूरा भैंस 3 गो 4 ठो तो 6 ठो भैंस बह गया। अब तो मेरे सामने वहाँ पास कर देखो इसका हम लोग। सरफराज झाले वाले भी भर गया पूरा पूरा क्या होगा। बढ़ रहा है जानते हो हीरापुर में बारिश बहुत जबरदस्त हो रहा है। बेकार बंद का नतीजा है। हाँ वहाँ से दिख रहा है ये चिल्ला चिल्ली क्या कर रहा बाबू ये पुल से हटा रहा सबको। डर रहेगा टूटने का। पूरा हालत बिगड़ गया बाबा। गोलू गोलू को बोल। किसका? गोलू गोलू को बोल रहा है। यहीं का है चलिए थोड़ा बाहर रख। 360 हम लोग का बचा हुआ अभी। वही मेरा पेट दर्द दे रहा है। यहाँ का नहीं हुआ कहीं और का डीवीसी का थोड़ा बड़ा है। उधर पोल वगैरह गिरा है। उधर तो लग रहा घुसे है घर में पानी। इस तरफ बारिश हो रहा है दूर से। हाँ और इधर भी होगा थोड़ा सा जैसा बादल गिरे। यहाँ घर में पानी घुस गया। ये देखिए पुल के ऊपर पानी है तो दिक्कत है लोगों। है तो ठीक है इधर घुस जाएगा। घुस जाएगा